बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुजाहिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल EDU ट्रेनिंग। व्यूअर्स, आपको खुशामदीद कहते हैं। मुझे मालूम है कि आप में बहुत सारे घराने जांच पड़ताल में मौजूद हैं, लेकिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज के इस वीडियो में दो गुड न्यूज हैं, दो अपडेट्स हैं। नंबर 1, 30,000 रुपए की किस्त आपको मिलने जा रही है और बआसान तरीका ATM मशीन के जरिए ये किस्त आप किस तरह से ले पाएंगे और कौन से जांच पड़ताल के अफराद इस वक्त अप्लाई कर सकते हैं इस किस्त के लिए, इस बारे में आपको मुकम्मल अपडेट से आगाह किया जाएगा। इसके साथ साथ व्यूअर, बड़ी एक अहम अपडेट है जिसकी तारीख 30 तारीख आखिरी है न्यू डायनामिक सर्वे की, जो कि हुकूमत की जानब से अपडेट फ्राहम कर दी गई है। इसमें भी आपको मुकम्मल तफसीलात से इसी वीडियो में आगाह करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ हुकूमत की जानब से ATM मशीन की बहाली की अपडेट जारी की गई है। 13,500 रुपए की किस्त के लिए कौन से घराने इस मरतबा हुकूमत शामिल करने जा रही है, इसके ऊपर भी मुकम्मल अपडेट से आपको आगाह करेंगे। किसान कार्ड और ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के हवाले से बड़ी गुड न्यूज है, वो भी आपको इसी वीडियो में बताने जा रहे हैं। इसके साथ साथ नादरा की तरफ से कुछ मालूमात और अपडेट हैं, वो भी इस वीडियो का हिस्सा रहेंगी। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर की किस्त 10,500 रुपए का भी कैंप साइट से आगाज हुआ है। इस बारे में भी डिटेल से आपको आगाह करने जा रहे हैं। 2023 और 24 में सर्वे करवाने वाले घराने दोबारा सर्वे करवाएंगे या उसी सर्वे के साथ उनके पैसे चलते रहेंगे या बंद हो जाएंगे, इस पर भी मुकम्मल अपडेट से आगाह रखा जाएगा। किसान कार्ड, ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के और अपनी छत और अपने घर के प्रोग्राम के 15 लाख रुपए मिलने का अमल शुरू हो चुका है। ये बिल्कुल रियल प्रोग्राम है। इसके अलावा सिंध, बलूचिस्तान, KPK में सोलर प्रोग्राम भी जारी हैं, इस पर भी आपको आगाही देने जा रहे हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस तरह की अहम तरीन वीडियोस के नोटिफिकेशन बराह रास्त और बर वक्त आपको मिलते रहें। व्यूअर, सबसे पहले आपको आगाह करेंगे कि हुकूमत की जानिब से न्यू डायनामिक सर्वे की 30 तारीख 9वें महीने की आखिरी तारीख बताई गई है। हाँ, अगर हुकूमत इस तारीख को बढ़ाती है तो हमारी इन्हीं वीडियोस के जरिए आपको अपडेट किया जाएगा। अगर यही वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो गुजारिश है कि वीडियो को शेयर और अपने खूबसूरत से कमेंट और सवालात जरूर भेजिएगा। आपको बताना चाहेंगे कि हुकूमत की जानिब से डायरेक्टर जनरल बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, एहसास कफालत और 8171 इमरजेंसी कैश प्रोग्रामों के सरबराह DG नवीद अकबर का बयान है कि ऐसा शख्स, खानदान और घराना या बेनिफिशरी जो समझती है कि मैं सर्वे नहीं कराऊंगी और मैं अहल रहूंगी, तो उन्होंने कहा है कि उसको सबसे पहले हम रिजेक्ट करेंगे और बाद में कभी भी वो किसी भी प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सकेगी। वो घराने जो सर्वे करवाते हैं और सर्वे में नाअहल हो रहे हैं, तो उन्होंने ये कहा है कि हम उन घरानों को मौका देते हैं, कम से कम 1 या 2 किस्त बाद में देते हैं, बाद में उन्हें नाअहल की सूरत में पैसे उनके बंद करते हैं, और जो सर्वे नहीं करवाता उसके फिल फौर पैसे भी बंद और उनको नाअहल करके रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब आ जाते हैं कि 30,000 रुपए की किस्त फी एकड़ दी जा रही है। अगर आपके एकड़ रकबा ज्यादा है, जमीन ज्यादा है, अगर किसी के 5 एकड़ हैं तो 1.5 लाख रुपए की ये अमाउंट बनती है। किसान कार्ड वजीर आला पंजाब मरियम नवाज दे रही है और ये ATM कार्ड के जरिए, जो किसान कार्ड है ATM चिप लगा हुआ है, उसे बआसानी आप इस्तेमाल करते हुए सब्सिडाइज ये ले सकते हैं। दूसरी जानिब एहसास कफालत, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और 8171 प्रोग्रामों के ATMs हुकूमत ने 6 बैंकों की बहाल कर दी हैं, जिसमें बैंक अल-फलाह HBL पहले से मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान भर में इस वक्त अथराइज के साथ काम कर रहे हैं कैंप साइट्स के ऊपर और मुतलका अजला में। दूसरी जानब जायज कैश और इजी पैसा के टेलनार बैंक और मोबिलैंक माइक्रो फाइनेंस की ATM को भी बहाल किया गया है। इसके अलावा दीगर बैंकों में बैंक ऑफ पंजाब और HPL माइक्रो फाइनेंस को भी इसी लिस्ट में हुकूमत ने शामिल किया था। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम बढ़ाकर 13,500 की गई है, जो कि जनवरी 2025 से मिलने का अमल शुरू होगा। इसी किस्त के लिए 7 से 8 लाख नए खानदानों को मौका मिलेगा, जो कि जनवरी 2025 तक अहल हो जाएंगे। रुबीना खालिद, चेयरपर्सन BISP की यह स्टेटमेंट है। इसके साथ साथ आपको बताते चलें, जनवरी 2025 में PMT स्कोर को खतरा जो है, जिनको 34 तक भी हो सकता है तो 30 तक वापस आ भी सकता है। दोनों के 50-50 चांस है, कहीं पे रद्दो बदल का अमल हो सकता है। अब तक कुछ इतलात आई हैं। दूसरी जानिब चेयरपर्सन बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने बैंकों के साथ एक मीटिंग में बैंकों को यह कहा है कि अपने नुमाइंदे UC सतह पर, यूनियन काउंसिल सतह पर 2 लोग बैठाएं ताकि अमल को जितना हो सकता है शफाफ बनाया जा सके
सके ताकि लोगों को बआसानी 10,500 हो, बच्चों के तलीमी वज़ाइफ या इस तरह की तमाम अदायगियाँ हो सकें। मोबाइल सारिफिन के लिए नादरा हेल्पलाइन 1777। नादरा से शनाख्ती कार्ड दस्तावेज़ात बनवाने के लिए ज़रूरी कागजात की मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए इंतहाई आसान तरीका है। बहुत सारे लोगों के कार्ड एक्सपायर होते हैं या मसले मसाइल होते हैं तो नादरा की हेल्पलाइन से रजू कर सकते हैं। किसान कार्ड का इस वक्त भी अप्लाई का अमल जारी है। PKC स्पेस शनाख्ती कार्ड नंबर 8070 पर भेजकर अपना अप्लाई कर सकते हैं। वीवर किसान कार्ड के लिए रकबा की शर्त जो है 1 एकड़ से लेकर 12.5 एकड़ और वो कंप्यूटराइज होना जरूरी है। और ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के लिए 10 लाख रुपए की सब्सिडी है जिसमें 1 एकड़ से लेकर 50 एकड़ तक की जमीन हो। और हुकूमत की जानब से यह भी कहा गया कि कंप्यूटराइज रकबा या कंप्यूटराइज के बगैर दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर की 10,500 रुपए की किस्त का हुकूमत ने अजरा किया हुआ है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अगले 3 माह अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2024 की किस्त का आगाज जो बाकायदा तौर पर हो चुका है, जो कि कैंप साइट से आप लोगों को मिलने का अमल भी शुरू हो चुका है। जिन लोगों को री सर्वे नहीं किया गया 30 दिसंबर में वो लोग नाअहल हो जाएंगे और एकदम हुकूमत इनको नहीं कर रही। 2023 और 24 में जिन्होंने डिनामिक सर्वे करवाया है और वो अहल हो गए, उनका सर्वे दोबारा 2025 में होगा। आपको बताते चलें, हुकूमत की जानब से इन तमाम प्रोग्रामों की इंफॉर्मेशन और अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल EDU ट्रेनिंग को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि अगर आपका कोई भी सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके आप मालूम कर सकते हैं। हुकूमत की जानब से इन तमाम प्रोग्रामों के साथ साथ निगहबान कार्ड की रजिस्ट्रेशन PSER सर्वे पंजाब सोशो इकोनॉमिक रजिस्ट्री के जरिए की जा रही है, जो कि अगले माह रमजान का एक बहुत बड़ा पैकेज हुकूमत आपको देगी, जिसमें बराह रास्त आप मुफ्त आटा गिफ्ट हैम्पर ले पाएंगे। दूसरी जानब हुकूमत जानब से पंजाब हुकूमत की जानब से वज़ीर आला मरियम नवाज ने एक तकरीब में खिताब करते हुए 400 अरब रुपए के एक बहुत बड़े किसान पैकेज का ऐलान किया है, जिसके जरिए किसान कार्ड हासिल करने वाले और ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम रखने वाले जो कि इसमें खुशकिस्मत ठहरेंगे, वो बहुत बड़ा मार्जिन हुकूमत के इन प्रोग्रामों से सब्सिडियां ले सकेंगे। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।